अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद इशफाक बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह तुर्की दुम्बों की लाट लेकर आए। अल्हम्दुलिल्लाह से ये 40 दुम्बों की लाट है। अल्हम्दुलिल्लाह जिस भाई को चाहिए ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमसे रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले उसे ही मिलेंगे जो भाई पहले रब्ता करेगा। इंशाल्लाह सौदा भी इसको सबसे पहले करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। अगर कोई भाई इधर आना चाहता है वो मसला नहीं है, आ जाए हमारे फार्म का विजिट करें। अल्हम्दुलिल्लाह से एक से बढ़कर एक चीज़ उसे मिलेगी माशाल्लाह से। मेरी लोकेशन जो है ना डेरा गाजी खान है। अल्हम्दुलिल्लाह से अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, हमारे यूट्यूब चैनल इशफाक को लाजमी सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें माशाल्लाह से। और नीचे दी गए बेल आइकन की लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाले वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर तुर्की दुम्बों की लाट एक बार फिर लेकर आए। अल्हम्दुलिल्लाह से काफ़ी ज़्यादा दोस्तों की फरमाइश थी कि तुर्की दुम्बे दिखाएं। अल्हम्दुलिल्लाह से इशफाक भाई कह रहे थे कि इशफाक भाई तुर्की दुम्बे दिखाएं। अल्हम्दुलिल्लाह से ये देख लें भाईजान, ठीक है ना। एक से बढ़कर एक चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से और प्योर तुर्की दुम्बे माशाल्लाह से एक से बढ़कर एक। जिस भाई को चाहिए ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमसे रब्ता करें, सबसे पहले उसे मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और इनका वज़न मैं आपको सबको बताऊँगा और इनकी एज भी बताऊँगा अल्हम्दुलिल्लाह से। वीडियो एंड तक इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे दोस्तों को लाइक कमेंट शेयर लाजमी करें और मेरे यूट्यूब चैनल इशफाक फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें अल्हम्दुलिल्लाह से। और मेरी लोकेशन जो है ना डेरा गाजी खान है। अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खान बाईपास के ऊपर आ जाना आप, डेरा गाजी खान बाईपास अल्हम्दुलिल्लाह। और इनका वज़न जो है ना 35 kg इनका एक का वज़न है अल्हम्दुलिल्लाह से। 32 से 35 kg एक का वज़न है अल्हम्दुलिल्लाह। और इनकी एज के बारे में बताएं ना, इनकी एज जो है ना 6 से 7 माह इनकी एज, 7 माह 7 से 8 माह इनकी एज अल्हम्दुलिल्लाह से। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट कर। अल्हम्दुलिल्लाह से एक से बढ़कर एक चीज़ से मिलेगी माशाल्लाह से। 40 दुम्बों की लाट अल्हम्दुलिल्लाह से ये तय कर रहे हैं। एक से बढ़कर एक जिस भाई को चाहिए ना माशाल्लाह से। इनके चक्कर वगैरह भी चेक कर ले माशाल्लाह। वज़न वाले सारे 35 kg 32-35 kg के दरमियान इनका वज़न है अल्हम्दुलिल्लाह से। और इनके रेट के बारे में बात की जाए ना, इनका रेट भी मैं आपको कन्फर्म बता दूँगा अल्हम्दुलिल्लाह से। कॉल और व्हाट्सअप पे माशाल्लाह ये चेक कर लें। एक से बढ़कर एक चीज़ है माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट करें माशाल्लाह से। और अपनी मर्ज़ी से लेना चाहते हैं वो मसला नहीं है, अपनी मर्ज़ी से चुन के ले अल्हम्दुलिल्लाह। एक से एक जानवर चुन के ले अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख लें माशाल्लाह से बिल्कुल ही प्यारी चीज़ है तुर्की दुम्बों की लाट माशाल्लाह से। बहुत ही बड़ी लाट है माशाल्लाह, ये चेक कर लें। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट करें। अगर कोई भाई घर बैठे मंगवाना चाहता है, ऑनलाइन मंगवाना चाहता है वो मसला नहीं है, ऑनलाइन भी मिल जाएगा। उसे गाड़ी करनी पड़ेगी स्पेशल माशाल्लाह से, उसी में ही आएगा। वो बड़ी गाड़ी करनी पड़ेगी माशाल्लाह से। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट करें। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह उसे मिल जाएंगे माशाल्लाह से। ये चेक कर लें माशाल्लाह, बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह। सारा का सारा जो है ना ये चेक कर लें। कार को पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। अगर कोई भाई हमारे फार्म का विजिट करना चाहता है इशफाक गोट फार्म पर आए अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छे से अच्छा जानवर लेके जाए। वीडियो बनाने का मकसद भी यही होता है कि वीडियो को देखें और कैसी लगी है वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह से, कैसी चीज़ें हैं माशाल्लाह ये कमेंट में ज़रूर बताएं अल्हम्दुलिल्लाह से। एक से बढ़कर एक चीज़ माशाल्लाह। और बड़े दुम्बे माशाल्लाह वज़न वाले माशाल्लाह से 32-35 kg एक का वज़न है माशाल्लाह से। ये चेक कर लें सारे के सारे जो है प्योर तुर्की दुम्बे यही होते हैं माशाल्लाह से। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट करें माशाल्लाह। उसे ये अच्छे जानवर मिलेंगे माशाल्लाह। अगर कोई भी कारोबार करने के लिए लेना चाहता है वो मसला ये कारोबार के लिए भी उसे मिल जाएंगे माशाल्लाह से। अगर मुनाफा करना चाहता है तो। अगर कोई भाई पालने के लिए या गोश्त के हिसाब से लेना चाहता है वो उसे भी मिल जाएंगे माशाल्लाह। अगर 5 चाहिए 10 चाहिए 20 चाहिए जितना चाहिए ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म का विजिट करें माशाल्लाह। और कॉन्टैक्ट करें, मेरा व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट नंबर है 0310 671 3529 माशाल्लाह। ये जो ना मेरा व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट नंबर है, इसी पर रब्ता करके ना फिर मैं बता दूँगा सबको डिटेल इसी तुर्की दुम्बों की माशाल्लाह से। बिल्कुल ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। सारी लाट अल्हम्दुलिल्लाह से 32-35 kg एक का वज़न है माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से आए हमारे फार्म का विजिट करें माशाल्लाह से। एक से बढ़कर एक चीज़ मिलेगी माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह से। बहुत ही बड़े दुम्बे माशाल्लाह। तुर्की दुम्बे यही होते हैं असल चीज़ माशाल्लाह। ये देख लें चक्कर इनके वज़न चेक कर लें माशाल्लाह। ये देख लें वज़न वाले सारे जो है 32-35 kg का एक का वज़न है माशाल्लाह। ये देख लें माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह से। बिल्कुल प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। सारी जो है
और ये देख लें माशाल्लाह से बहुत ही बड़े चक्कर वाले माशाल्लाह, ये चेक कर लें बिल्कुल ही प्यारे सेट माशाल्लाह, सारा का सारा जो है ना बिल्कुल प्यारा सेट है माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म का विजिट भी कर सकता है। अगर कोई भाई ऑनलाइन मंगवाना चाहे उसे भी ऑनलाइन भी मिल जाएंगे माशाल्लाह। मेरा व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने आपको बता दिया और स्क्रीन पर भी दिया गया नंबर मेरा, ये चेक कर लें माशाल्लाह से। मेरे दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट हो रही है कि मेरे यूट्यूब चैनल इशफाक गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर तुर्की दुम्बो की यही माशाल्लाह से खासियत है कि इनको रखें माशाल्लाह, पालने के लिए भी अच्छी चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हलाल माल है, इनकी रोज़ी कमाएँ और सुन्नत तरीका भी है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये चेक कर लें सारी सारा जो है ना सेट है माशाल्लाह, ये चेक कर लें माशाल्लाह सारी की सारी जो है एक से बढ़कर एक चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देख लें माशाल्लाह बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह, सारा का सारा जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक करके भी मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि ये ज़्यादा की लाट है ना अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक कर लें सारे जो ना वज़न वाले दुम्बे माशाल्लाह से, एक से बढ़कर एक चीज़ माशाल्लाह, चक्कर वाले दुम्बे और बड़े दुम्बे माशाल्लाह से। तुर्की दुम्बे यही होते हैं माशाल्लाह। ये चेक कर लें। वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि वीडियो को देखें अल्हम्दुलिल्लाह से और जानवरों को भी देखें कि कैसे हैं जानवर, या कोई झूठ फ्रॉड वाली बात तो नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें साफ़ सुथरी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से आपको दिखाते हैं कि आए हमारे फार्म का विजिट भी कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये चेक कर लें माशाल्लाह सारे के सारे जो प्योर तुर्की दुम्बे यही होते हैं माशाल्लाह, लाल कलर में। तुर्की दुम्बे जो होते हैं ना लाल कलर में होते हैं माशाल्लाह से। ये चेक कर लें सारे के सारे जो है, ये देख लें माशाल्लाह बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह से, ये देख लें माशाल्लाह बिल्कुल ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। ये देख लें वज़न वाले माशाल्लाह सारे दुम्बे जो ना वज़न माशाल्लाह एक से बढ़कर एक वज़न है, सारा को सारा जो ना अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह सारे के सारे जो 40 से 45 दुम्बा है इनमें माशाल्लाह से, और बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह। 40 से 45 हैं ये जानवर माशाल्लाह सारे के सारे जो ना, और वज़न वाले तुर्की दुम्बे यही होते हैं माशाल्लाह से, लाल कलर में माशाल्लाह सारे जो ना। ये देख लें माशाल्लाह से। जिस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म का विजिट भी कर सकता है। और कोई भाई ऑनलाइन मंगवाना चाहता है, 10 मंगवाना चाहता है, 15 20 जितने भी मंगवाना चाहता है वो भी उसे मिल जाएंगे माशाल्लाह से। ये चेक कर लें। और इनके रेट के बारे में मालूमात कीजिए ना, इनका रेट मैं आपको व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट पर बता दूँगा माशाल्लाह सारे का जो है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह से बिल्कुल ही प्यारा सेट है, तुर्की दुम्बों की लाट है माशाल्लाह से। इस भाई को चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म का विजिट भी कर सकता है माशाल्लाह। ये चेक कर लें सारे जो ना मैंने आपको बार बार भी दिखा दिए हैं, ऊपर नीचे से भी दिखा दिए हैं सारे के सारे जो ना। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये देख लें बड़े चक्कर वाले माशाल्लाह से और वज़न वाले माशाल्लाह सारे के सारे जो ना। ये देख लें माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से। मैंने बार बार भी इधर उधर से चला फिरा के भी दिखा दी अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे जो ना चीज़ें आपके सामने ही हैं। बिल्कुल प्यारी सेट है माशाल्लाह सारा का सारा जो है। जिस भाई को चाहिए ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म का विजिट भी कर सकता है। हमारे दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट होती है कि हमारे यूट्यूब चैनल इशफाक गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें और नीचे दी गई बेल आइकन पर लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे अल्हम्दुलिल्लाह से। और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें ताकि कैसी लगी है वीडियो। दोस्तों हम तो वीडियो जो है ना बहुत मेहनत से बनाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, कि देखें वीडियो कैसी लगी है। वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह से कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें माशाल्लाह। एक से बढ़कर एक चीज़ है सारे के सारा जो है ना सेट बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह, तुर्की दुम्बों की लाट। ये चेक कर लें माशाल्लाह से। ये देख लें माशाल्लाह बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह से, एक से बढ़कर एक चीज़ माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए ना वो मैंने आपको व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट नंबर फिर भी बता देता हूँ एक बार माशाल्लाह, 0310 671 3529। ये मेरा व्हाट्सएप और कॉन्टैक्ट नंबर है, इसी पर रब्ता कर लेना माशाल्लाह से। मैं आपको सब कुछ डिटेल में बता दूंगा माशाल्लाह। ये चेक कर लें एक से बढ़कर एक चीज़ आपको मिलेगी माशाल्लाह से। हमारे फार्म से भी मिल जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह से, और मंडियों से कहेंगे मंडियों से भी मिल जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह से। जिस भाई को जिस नस्ल का जानवर चाहिए ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से मिल जाएगा। अबलग में चाहिए, टैडी में चाहिए, खसी बकरे चाहिए, मुंदरे चाहिए, छतरे चाहिए, बैल चाहिए, गाय चाहिए, जो भी चाहिए ना जिस नस्ल का जानवर चाहिए वो अल्हम्दुलिल्लाह से इशफाक गोट फार्म से मिल जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह से। ये चेक कर लें माशाल्लाह बिल्कुल ही प्यारा सेट है माशाल्लाह, सारा का सारा जो है 40 से 45 दुम्बे हैं इनमें माशाल्लाह। ये चेक कर लें, और बहुत ही बड़े चक्कर वाले दुम्बे माशाल्लाह से। ये देख लें और वज़न वाले सारे जो 32-35 का वज़न है।
ये चेक कर लो माशाल्लाह। वीडियो को यहीं ख़त्म। ओके भाई, अल्लाह हाफ़िज़। ये चेक कर।